देखे तो दोस्तों, सेंट दे रहा। चलिए दोस्तों, अब खाते हैं हम लोग खाना। आपको चलिए दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा एकदम बारिश हो रहा है। आप लोग देख सकते हैं, आपको दिखाते हैं। और देखिए कितना जोर बारिश हो रहा है। और चलिए और बनाते हैं। अभी हम लोग चिकन बनाते हैं। चिकन लेकर है बाज़ार में, बाज़ार से चिकन लेकर आप चिकन बनाते हैं। चलिए आपको दिखाते हैं और रेडी करते हैं। देखिए मसाला तैयार हो रहा है। चलो लहसुन और अदरक छील लेते हैं। ये टंगरी को दोस्तों पोड़ाते हैं गैस में। देखिए तो दोस्तों, इसका हम लोग घुसते हैं और इसे पकाते हैं इसको अच्छे से। फिर उसके बाद अच्छे से छिलेंगे। अरे जो वो हो गया है इसको रखते हैं। चलिए ये भी रेडी हो चुका है। तो चालू हो गया है। देखिए दोस्तों, पानी एकदम जबरदस्त है। चलिए दोस्तों, प्याज काटते हैं एकदम जल्दी जल्दी हम लोग। चलिए दोस्तों, हम लोग प्याज काट लिए। आप लोग देख सकते हैं। देखिए काट लिया। रेनी भी खड़ी है, खाने का इंतजार में है। और चिकन आलू को धोना है और प्याज अब इसको कढ़ाई में डालते हैं। चलिए दोस्तों, इसको भी धोते हैं अच्छी से। चलो गैस चालू करते हैं। गैस चालू हो गया। तेल अब डालते हैं। चलो तेल डालो। और दो प्याज उतना बनाएगा। और दो बस छोड़ दो। हो गया। बस गरम होने दे देते हैं। उसका प्याज को डालते हैं। उसके बाद भूंजेंगे। यार मसाला यहाँ पर पीस के रखा हुआ है। अरे मसाला को फिर डालना है। बस यही सब दोस्तों, घर का मसाला, सिंपल मसाला है ये सब। देख सकते हैं यही सब मसाला डाला गया है। चलिए दोस्तों, प्याज काट लिए और चिकन भी हो गया। तेल गरम कर रहे हैं बस। और सिंपल ही मसाला से हम लोग खाना बनाते हैं। आप लोग देख सकते हैं। और चलिए अब डालते हैं प्याज। चलिए इसको पकने देते हैं। चलिए दोस्तों, अभी हम लोग इसमें डालेंगे चिकन। और चिकन अभी रेडी हो चुका है। और चिकन को भी डालते हैं। प्याज भी भुंजा गया। आप लोग देखिए प्याज भुंजा गया। ये देखिए। और अब हम लोग चिकन को डालते हैं।
अब इसको चलाते हैं। चलिए दोस्तों अब इसको ढक देते हैं अच्छी तरह से और इसे ढक दिए। देखिए दोस्तों ये भी बहुत परेशान है सवेरे से, एकदम बरसात में घर में बाहर निकलने के लिए एकदम खोज रही है, रो रही, चेहरा फुला दिए। नहीं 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 रोता है। अच्छा कोको बना दे, कोको खा के सो जाना। हाँ ठीक। अभी देखते हैं दोस्तों कितना पका है। अब चलाते हैं। देखिए बहुत सारा हो ही गया है और इसको चलाते हैं, उलट पलट करते हैं। अभी पानी निकल रहा है, इसको भूंजना भी है ठीक से। चलिए हो गया है। अब इसको चलिए दोस्तों अब थोड़ा सा नमक डालते हैं। नमक निकाल ली है, हाथ से ही डालते हैं अंदाज करके। थोड़ा पानी छोड़ेगा और थोड़ा सूखेगा भी। चलिए डाल। देख रहे हैं दोस्तों अभी 24 घंटा से बारिश ही हो रहा है और हम लोग का घर शायद डूब भी सकता है, तो हम लोग सामान वामान अभी रेडी करेंगे। और पानी अभी हम लोग का ये नाली है, अब नाली से भी अभी निकलेगा और घर के अंदर घुस जाएगा और सामान वामान लेके हम लोग बाहर की ओर ब्रिज के नीचे बचने चलेंगे। चलिए ब्लॉग पे बने रहेगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों रेडी हो चुका है और अभी मसाला डालते थोड़ा। अरे बारिश का पानी तो टप टप गिर रहा है इसी में। चलिए दोस्तों देखिए मसाला डाल दिए है और इसको चलाते हैं अभी। देखिए और एक अलग मसाला ये भी है, अलग से ये वाला डाल दिए। चलिए अब डालते हैं थोड़ा मसाला। ये वाला डालना है, ये चिकन मसाला और ये हल्दी। चलिए डालते हैं। चलिए दोस्तों अब मसाला डालते हैं सब। देखिए मसाला सब अभी डालेंगे हम लोग और यहाँ भी हो गया है। चलिए अब डालते हैं मसाला। परेशानी सबके साथ आता है तो जब है वह चलो डालते हैं दोस्तों अभी इसको। चलिए ठीक है अब इसको चलाते हैं थोड़ा। चलिए दोस्तों अब गरम मसाला डालते हैं। चलिए दोस्तों अब इसको चलाते हैं। देखिए कितना सुंदर ही दिख रहा है, आप लोग देख सकते हैं और बन रहा है। देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है, इसमें फ्लेवर कितना ही सुंदर लग रहा है। हाँ क्या कुकू, अच्छा दे रहे, बनने दो ना, फिर दे रहे तुमको बनने दो। चलिए अब चलिए हो ही गया है और अब हम लोग चालू करते हैं खाने के लिए। और देखिए ग्रेवी एकदम एक नंबर बना हुआ है और देखिए बड़ी मस्त लग रहा है। चलो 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 सब भूखे में सब मुंह कान सूख गया है और अभी खाना देंगे तुम लोग को। चलो और खाएंगे। चलो हो ही गया। सेंट नहीं दे रहा, कितना अच्छा सेंट दे रहा है। चलिए दोस्तों अब खाते हैं हम लोग खाना। अब कोको तुमको दे रहे, चलो हो गया, चलो आप खाएंगे। देखिए दोस्तों आयान भी भूलों के सेल्फी स्टिक धर लिया है और ये भी भूलों बना रहा है पीछे से। चलिए कलर भी हो गया है। चलिए और पानी यहाँ से तो टप टप कर रहा है और इसी में गिर रहा है, देख सकते हैं आप लोग दोस्तों। पर क्या करें, खाना ही होगा और खा भी लेते हैं हम लोग का घर छोटा है। चलिए अब इसको पानी डालते हैं थोड़ा सा। चिकन बना रहे। हाँ
देखिए पानी भी डाले फिर भी कलर सेम ही लग रहा है। चलिए इसको अब ढकने देते हैं दोस्तों, और उसके बाद में हम लोग खाना खाते हैं। चलिए दोस्तों देख लेते हैं। चलिए हो गया है और इसको बंद करते हैं। ये हो चुका है दोस्तों। चलिए हो गया है और अब हम लोग खाते हैं खाना। चलिए दोस्तों अभी तो पानी बारिश अभी थोड़ा रुका है, फिर भी दे ही रहा है हल्का हल्का। और देखिए हम लोग का ये बाढ़ एकदम खतरनाक आपको दिख रहा है, बहुत ही खतरनाक। देखिए दोस्तों भात निकाल रही है और हो गया है। देखिए सबको मिल गया है और हम लोग भी खाएंगे। दाल है और एक चिकन भी है, और चलिए हम लोग भी खाते हैं। चलो हो गया ना तेरा। चलो फिर जूठा खाना खा रही, पहले पानी डाल दी और उसके बाद नहीं कर रही है, और इसी ये ला जूठा खाना पर इसको और इसको खा रही है चबा के। चलो और हड्डी को खा रही कैसे। चलो अब सोएंगे। चलो पानी गिर रहा है ना, मौसम तो बहुत ख़राब है, पानी तभी 24 घंटा से गिर ही रहा है। चलो चलो अब नीनी करेंगे हम लोग सब। हाँ ना मारेंगे अभी। चलो चलो बोल दो गुड नाइट बाय दोस्तों। अभी हम लोग सो रहे हैं, बाय। पानी गिर रहा है और तबीयत भी खराब हो जाएगा नहीं तो। चलो अब हम लोग आराम करते हैं। चलो अब सोएंगे, बाय बाय।